हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज मैं आई हूँ मुंशी पुलिया। मैं मेट्रो से जा रही हूँ घूमने। चल चलो चलते।
सोच के नहीं ना जी कहाँ बैठोगे? ये क्या है? मजा क्या हो जाती? गली में जाते हैं चला उधर मोमोज खाना है खाओगी तो यही वाले कौन से लेनी है मम्मी ने कौन से मैंगो ही सुनो अरे कोई बात नहीं मैम पेमेंट एक ही है बड़ी हो जाएगी हाँ यहाँ बता दो रहने दो ऐसे ही अरे अच्छा लग रहा है अनेक आइसक्रीम जल्दी पकड़ो जल्दी पकड़ो चलो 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 पकड़ो पकड़ो जल्दी पकड़ो थैंक यू ये आइसक्रीम थैंक यू आ जाओ आगे आ जाओ चलो चलो थैंक यू बोलो बाय बाय ए वही आ जाओ आ करो पकड़ो सीधा पकड़ो रेडी देख लो आइसक्रीम ये आइसक्रीम ए जी वी थैंक यू ये वी बाय ओए थैंक यू ओए काली को थैंक यू बोलो फिर आ जाओ आगे क्या नाम है आपका नाम रजत थैंक यू बाय जब तक टिश्यू ना दे तब तक समझ में नहीं दे आ जाओ जल्दी से टिश्यू दे देंगे जल्दी पास जल्दी करो नहीं टाइम हो गया बनता है साइड हो जाओ साइड हो जाओ साइड हो जाओ क्या मना ही ना देखता ये बहुत भेजता था ये अपने बाप